क्या आपको भी सर्दियों में बार बार सर्दी, खांसी और गले में खराश हो रही है? तो आइए जानते हैं एक घरेलू उपाय, वो है तुलसी का काढ़ा। तुलसी शरीर की इम्यूनिटी बढ़ाती है और गले की सूजन को कम करती है और कफ को ढीला करके बाहर निकालने में मदद करती है। इसमें अगर अदरक और काली मिर्च डाल दी जाए तो बंद नाक और सर्दी में और ज्यादा राहत मिलती है। रात में या सुबह गुनगुना काढ़ा पीना सर्दियों में बहुत ही ज्यादा फायदेमंद माना जाता है, लेकिन ध्यान रखिएगा ज्यादा मात्रा में नहीं लेना है। दिन में सिर्फ 1 कप ही काफी है। अगर ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही हो तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।